हाय गाइस, हमारे ब्लॉग में आपका स्वागत है। गाइस देखिए, आप रोड का काम चालू कर दिया गया है। यहाँ से मिट्टी उठाने का कार्य चालू है। वॉगलैंड डंपर व जेसीबी ट्रैक्टर चालू कर दिया गया है। मिट्टी डालने का कार्य चालू है। रोड पे मिट्टी डाली जा रही है। ये गाड़ी खड़ी अपनी, ये डंपर खड़ा, ये है 10 चक्का टिप्पर डंपर, और इधर ये ट्रैक्टर भर रहा है। ये जेसीबी चल रही है, ये जेसीबी भी चालू है। ये ट्रॉली लोडिंग कर रही है। उधर पॉकलैंड चल रही है, इधर जेसीबी चल रही है। ये देखो, ये मिट्टी डाल रही है, ट्रॉली में लोडिंग करते हुए। ट्रैक्टर डंपर सब साथ में चल रहे हैं। आप लोग सपोर्ट कीजिए भाई, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, प्लीज़ शेयर, प्लीज़ कमेंट। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताना भाई। अभी पूरा देखना वीडियो, लास्ट में क्या होता है।